إلهنا ما أعد لك مليك كل من ملك لبيك قد لبيت لك لبيك إن الحمد لك والملك لا شريك لك والليل لما أنحلك والسابحات في الفلك على مجار المنسلات بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ آج ہم نحمیر کا سبق نمبر 17 پڑھیں گے اور سبق نمبر 16 میں ہم نے اسم متمکن کی 6 اقسام پڑھی ہیں، انشاءاللہ بقیہ 10 اقسام سبق نمبر 17 میں ہم پڑھیں گے۔ تو اسم متمکن کی جو 6 اقسام پڑھی ہیں، مفرد منصرف صحیح، جاری مجرا صحیح، جمع مکسر منصرف، ان تینوں کا اعراب ایک تھا، حالت رفع ضمہ لفظی، حالت نصبی فتح لفظی، حالت جری کسرہ لفظی۔ چوتھی قسم تھی جمع مونث سالم، اس کا اعراب تھا حالت رفع ضمہ لفظی، حالت نصبی اور جری کسرہ لفظی۔ پانچویں تھی غیر منصرف، اس کا اعراب تھا حالت رفع ضمہ لفظی، حالت نصبی اور جری فتح لفظی۔ چھٹی قسم تھی اسماء ستہ، اس کا اعراب تھا حالت رفع واو، حالت نصبی الف، حالت جری یا، لیکن اسماء ستہ کے لیے ہم نے 4 شرطیں بھی پڑھی تھیں۔ آج ہم پڑھیں گے اسم متمکن کی بقیہ 10 اقسام۔ تو اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ 7ویں قسم، 8ویں قسم، 9ویں قسم، ان کا اعراب ایک ہے۔ 7ویں، 8ویں، 9ویں۔ 7ویں کا نام ہے مسنہ، 8ویں کا نام ہے قلعہ، قلتا، اور 9ویں کا نام ہے اثنان و اثناتان، اثناتان۔ یہ 7ویں ہے، یہ 8ویں ہے اور یہ 9ویں ہے۔ تثنیہ کی تعریف ہم نے پہلے پڑھ لی کہ تثنیہ وہ اسم ہوتا ہے جو دو فردوں پہ دلالت کرتا ہے، اس شرط کے ساتھ کہ مفرد کے آخر میں الف اور نون مکسورہ یا ما قبل مفتو اور نون مکسورہ لگے ہوں۔ رجلان، مسلمان، داربان، یہ بھی تثنیہ ہے۔ رجلین، مسلمین، داربین، یہ بھی تثنیہ ہے۔ آخر میں الف نون آئے تو تثنیہ، یا ما قبل مفتو اور نون مکسورہ آئے تو پھر بھی تثنیہ۔ اچھا جی، اب میں آپ کو بتانے لگا ہوں کہ قلا، قلتا اور اسنان، اسنتان، ان کو ہم نے تثنیہ نہیں کہنا، ہاں یہ کہیں گے یہ تثنیہ کے ساتھ لاحق کیے گئے۔ جو اعراب اس کا ہے تثنیہ والے کا، وہ ان کا ہے، تثنیہ نہیں ہے۔ اچھا جی، کیوں تثنیہ نہیں؟ اس لیے کہ ان کا مفرد ان کے لفظ سے نہیں ہے۔ تثنیہ وہ ہوتا ہے جس کا مفرد بھی اس کے لفظ سے ہو، ان کا مفرد نہیں ہے۔ قلا، قلتا کا تو مفرد ہے ہی نہیں، اثنان، اثنتان کا مفرد ہے الاول، لیکن وہ ان کے لفظ سے نہیں۔ دوبارہ کہہ رہا ہوں، تثنیہ وہ ہوتا ہے جس کا مفرد ہو اور اس تثنیہ کے لفظ سے ہو، جیسے راجولان، اس کا مفرد ہے راجولن، لفظ ایک۔ تو پتہ چلا تثنیہ کے لیے دو شرطیں ہیں، مفرد ہو اور لفظ سے ہو۔ قلا، قلتا کا مفرد ہے ہی نہیں، اسنان، اسنتان کا ہے لیکن لفظ سے نہیں۔ ثابت ہوا یہ دونوں تثنیہ نہیں، تثنیہ کے ساتھ ملحق ہیں۔ میں ان کا اعراب پڑھنے لگا ہوں، حالت رفی الف اور نسبی و جری یا ما قبل مفتو کے ساتھ، حالت رفی الف کے ساتھ،
حالت نسبی اور جری یا ما قبل مفتو کے ساتھ. میں مثال پڑھ دیتا ہوں, جا انی راجو لانی, یہ حالت رفیع الف کے ساتھ آ گئی. حالت نسبی جری یا ما قبل مفتو کے ساتھ, اس کی مثال رأیتو راجو لینی, راجو لینی یہ نسبی آ گئی. اور جری مررتو بی راجو لینی, یہ صرف میں نے تثنیہ کی دی, قلعہ کی بھی ایسی آئے گی. جانی رجلان آگے آئے گا قلاہما, یہ میں نے پڑھ دیا جی, الف کے ساتھ حالت رفیع. ادھر آ جائے گا قلیہما, قلیہما حالت نسبی جری میں قلیہما. اور اسنان بھی اسی طرح حالت رفیع میں اس نان و اسنتان, اور ادھر بھی نسبی میں آئے گا اسنتین, اسنین و اسنتین, ایسے اس نین. میں پڑھ دیتا ہوں, تینوں کی حالت رفیع الف کے ساتھ, تینوں کی حالت نسبی اور جری یا ما قبل مفتو کے ساتھ. جانی رجلان کلاہما و اسنان و اسنتان, رأیت رجلین کلیہما و اثنین و اثنتین, مررت برجلین کلیہما و اثنین و اثنتین. یہ میں نے لکھ دیا, ویسے آسانی کے لیے میں لکھنے کے بغیر بھی پڑھ دیتا ہوں, یہ گنجر سی تھوڑی سی پڑ گئی ہے, یہ دوبارہ میں پڑھ دیتا ہوں. جاءنی رجلان, اس کی مثال آ گئی حالت رفیع. کلاہما, اس کی مثال آ گئی حالت رفیع. و اثنان, اس کی مثال آ گئی حالت رفیع. رأیت رجلین کلیہما و اثنین, سب کی مثال آ گئی. مررت برجلین کلیہما و اثنین, سب کی مثال حالت جری میں بھی آ گئی. یہ جو ہم نے اعراب بیان کیا کہ حالت رفیع الف کے ساتھ, حالت نسبی جری یا ما قبل مفتو کے ساتھ, یہ قلعہ کا اعراب اس وقت ہوگا جب قلعہ ضمیر کی طرف مضاف ہوگا. قلعہ کا یہ اعراب اس وقت ہوگا جب قلعہ ضمیر کی طرف مضاف ہوگا, جیسے ہم نے مثال میں پڑھا قلاہما قلیہما. اگر قلعہ ضمیر کی طرف مضاف نہ ہو بلکہ اس میں ظاہر کی طرف ہو, پھر اس کا اعراب یہ والا نہیں ہوگا, پھر اعراب تقدیری ہوگا. میں مثال دے دیتا ہوں, جاءنی آگیا قلعہ الرجلین, یہاں پر قلعہ ظاہر کی طرف مضاف ہے. اسی طرح رأیتو آگے آپ پڑھے قلعہ الرجلین, یہاں پر بھی قلعہ ظاہر کی طرف مضاف ہے. جب قلعہ ظاہر کی طرف مضاف ہو جیسے یہاں ہے, پھر اعراب حالت رفیع الف نسبی جری یا ما قبل مفتو نہیں, بلکہ اعراب تینوں حالتوں میں تقدیری آئے گا, جیسے میں نے یہاں بتایا. ایک قاعدہ بتانے لگا ہوں, جب قلعہ ضمیر کی طرف مضاف ہوگا یا تو مبتدا بنتا ہے یا تقید بنتا ہے. ایک قاعدہ میں نے بتا دیا, جب قلعہ ضمیر کی طرف مضاف ہوتا ہے یا تو مبتدا بنتا ہے یا تقید بنتا ہے. اگر شروع میں ہو تو مبتدا, درمیان میں ہو تقید. تقید کی بڑی مثالیں ہیں, مشہور حدیث پاک ہے, الراشی والمرتشی کلاہما فی النار. یہاں کلاہما ضمیر کی طرف قلعہ مضاف, درمیان میں ہے, یہاں یہ تقید ہے. ہدایتنا میں ہے کلاہما تسکتان عند الاضافہ, کہ تثنیہ کا نون جمع کا نون اضافت کے وقت گر جاتے ہیں. یہ سبق تھا کلاہما تسکتان عند الاضافہ کا مطلب. یہاں کلاہما ضمیر کی طرف مضاف ہے اور شروع میں آیا ہے, یہاں مبتدا بن رہا ہے, میں نے بتا دیا جی. قلاہما اور اسنان اسنتان اور مسنہ, ان کا اعراب پڑھ لیا. کچھ فائدے کے طور پہ باتیں ہیں کہ قلعہ, یہ لفظ قلعہ اصل میں کیا تھا. لفظ قلعہ اصل میں تھا جی قلعہ ون, قلعہ ون. واو متحرک ما قبل مفتو اس کو الف سے بدل دیا تو بن گیا قلعہ, ایسے بن گیا, قلعہ بن گیا. اچھا جی, جو قلتا ہے
इसके बारे में कुछ हम मुफीद बातें पढ़ने लगे किलता के बारे में। पहली बात तो यह कि किलता असल में था किलवा, ये था किलवा। वाओ को खिलाफे क्यास ता से बदला, वाओ को खिलाफे क्यास ता से बदला, याद हो गया जी। अब जब ता से बदला तो अब एक कायदा बताने लगा है कि ये जो ता है ना ये खालिस तनीस के लिए नहीं है। अगर खालिस तनीस की आती तो लाम कलमा की जगह ना होती, लाम कलमा के बाद होती, क्योंकि जो ता तनीस की होती है लाम कलमा की जगह नहीं, लाम कलमा के बाद। ये लाम कलमा की जगह है काफ लाम ता, पता चला खालिस तनीस की नहीं है। इसी तरह ये जो अलिफ आया है ये भी खालिस तनीस का नहीं, अगर ये खालिस तनीस का होता तो नस्बी जरी में बदलता ना। इसका नस्बी जरी में बदल जाना ये दलील है कि ये अलिफ खालिस तनीस का नहीं। अच्छा ये है तो किलता मोनस के लिए, तो तनीस कहाँ से आई, है तो ये मोनस के लिए, तो उसका जवाब है ता और अलिफ के मजमूए से तनीस हासिल हुई, ता और अलिफ के मजमूए से तनीस हासिल हुई। इसी तरह लफ्ज़ इसनातान, ये लफ्ज़ असल में था इसनायान, या को खिलाफ क्यास ता से बदला तो बन गया इसनातान। इसमें भी जो ता है ये खालिस तनीस की नहीं, अगर तनीस की होती तो फिर ये दरमियान में वाक़े ना होती बल्कि आखिर में आती। तो ये तीन किस्में मैंने आपको पढ़ा दी इसमें मुतमक्किन की आज के सबक में। आज का हमारा सबक नंबर है 17 और इसमें मुतमक्किन की किस्में आज हम पढ़ेंगे 10। 6 हमने 16 सबक में पढ़ी थी और 10 बकिया किस्में आज के सबक में हम पढ़ेंगे। अच्छा जी, कुल किस्में इसमें मुतमक्किन की होगी 9, 10वीं किस्म और 11वीं और 12वीं, इन तीनों का भी इराब एक है। 10वीं है जमा मुजक्कर सालिम, 11वीं है उलू, 12वीं है इशरूना ता तिसऊना, ये 12वीं किस्म है। जमा मुजक्कर सालिम ये हमने पहले पढ़ा हुआ है कि जमा मुजक्कर सालिम वो जमा होती है, वो जमा तसही होती है जिसके आखिर में वाओ माकबल जमा और नून मफतुआ, यानी आसान कर लो आखिर में आए वाओ नून या आखिर में आए या नून, वलद्दालीन आखिर में या नून, दारिबून वाओ नून, मुस्लिमून वाओ नून, मुस्लिमीन या नून, जिसके आखिर में वाओ नून हो या नून हो वो जमा मुजक्कर सालिम। उलू ये 11वीं किस्म, इशरूना ता तीसूना 12वीं। जैसे हमने कहा था किला किलता और इसनान इसनातान तसनिया नहीं, इसी तरह हम कहेंगे उलू जमा नहीं है, जमा के साथ मुलहक है। अच्छा जी क्यों नहीं जमा, जमा वो होता है जो दो से ज़्यादा अफराद पे दलाल करे और उसका मुफरद उसके लफ्ज़ों से हो। अब इसका मुफरद है जू, इसका मुफरद है जू, लेकिन ये लफ्ज़ों से नहीं, इसके लफ्ज़ हैं हमज़ा वाओ लाम वाओ, तो इसके लफ्ज़ ज़ाल वाओ। तो हमने कहा जमा वो होता है जो ज़्यादा अफराद पे दलाल करता है और उसका मुफरद होता है उसके लफ्ज़ों से, इसका मुफरद तो है इसके लफ्ज़ों से नहीं। इशरूना तातीसूना, अगर कोई बंदा कहे इनका मुफरद तो है अशर, हम कहेंगे इशरूना का अशर मुफरद है ही नहीं। क्यों जी, अगर अशर मुफरद है, अशर का माना है 10 और जमा वो होता है जो कम से कम 3 अफराद पैदा करे, तो फिर इशरूना के अंदर 10 अशर होने चाहिए और इशरूना तो फिर बन जाएगा 30, जबकि इशरूना तो कहते 20 को, साबित हुआ इशरूना जमा नहीं। हाँ ये दोनों जमा के साथ मुलहक हैं जी। अब तीनों का इराब पढ़ने लगा हूं, तीनों का इराब है हालते रफी वाओ के साथ,
वाओ मा कबल मजमूम कह लो जी, माओ मा कबल जम्मा। और नस्बी और जरी, या मा कबल कसरा के साथ, ये है तीनों का इराब। मिसाल पढ़ लें, जा आनी मुस्लिमून व उलू व इशरून, ये मिसाल है जी। रईतु मुस्लिमीन व उली, ओ या मा कबल कसरा, व इशरीन। मररतु बी मुस्लिमीन व उली व इशरीन। तो जमा मुजक्कर सालम उलू इशरून ताती सोना, ग्यारहवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं इसमें मुतमक्किन की जो दस किस्में हैं, हमने इनका इराब पढ़ लिया और मिसालें भी पढ़ ली। अब हम पढ़ेंगे इसमें मुतमक्किन की तेरहवीं और चौदहवीं किस्म और उनका इराब। इसमें मुतमक्किन की बारह किस्में हमने पढ़ ली हैं, छः आज के सबक में पढ़ी और छः सोलह नंबर सबक में, तो बकिया पीछे रह गई चार, तेरहवीं और चौदहवीं। तेरहवीं का नाम है इसमें मकसूरा और चौदहवीं का नाम है गैर जमा मुजक्कर सालिम मुजाफ बयाए मुतकल्लिम, ये है चौदहवीं का नाम। इसमें मकसूरा और गैर जमा मुजक्कर सालिम मुजाफ बयाए मुतकल्लिम, चौदहवीं का नाम गैर जमा मुजक्कर सालिम मुजाफ बयाए मुतकल्लिम और इसमें मकसूरा तेरहवीं का नाम। मकसूरा इसमें मकसूरा वो होता है कि जिसके आखिर में अलिफ हो और अलिफ ऐसा हो जिसके बाद हमज़ा ना आए, चूँकि वहाँ अलिफ को लंबा करके नहीं पढ़ा जाता ज़्यादा लंबा करके, इसलिए उसका नाम रखा गया मकसूरा। लेकिन यहाँ जो आखिर में अलिफ मकसूरा है, इससे मुराद है वो अलिफ ज़ायदा ना हो, असली हो। जैसे हम पढ़ेंगे मुस्तफ़ा, ये असली लफ्ज़ अलिफ है, असली से मुराद वाओ से बदला हुआ है, जायदा नहीं है, या ये मुराद है। अच्छा जी, अब हम पढ़ने लगे हैं जी इन दोनों किस्मों का इराब। ये भी समझा देता हूं, इसमें मकसूरा से मुराद वो इसम है जिसके आखिर में अलिफ हो और वो असली हो जायदा ना हो, जायदा ये जायदा नहीं है जी, असली है, असली है, फर्क है ना। अगर वो हुबला वाला अलिफ हो, वो गैर मुशरिम में है, तो फिर उसका इराब जो है वो तो हम कहेंगे हालते रफ़ी जम्मा के साथ, नस्बी और जरी कसरा के साथ। लेकिन हमने यहाँ कसरा नहीं कहना, हमने इसका इराब पढ़ना हालते रफ़ी जम्मा तकदीरी, हालते नस्बी फतह तकदीरी, हालते जरी कसरा तकदीरी। इसलिए हमने कहा कि अलिफ से मुराद है कि अलिफ असली हो जायदा ना हो। गैर जमा मुजक्कर सालिम, ये दो बातें हैं। नंबर एक कि जमा मुजक्कर सालिम का गैर, यानी जमा मुजक्कर सालिम ना हो। दूसरी बात है मुजाफ हो या मुतकल्लिम की तरफ। मिसाल के तौर पे एक लफ्ज़ है गुलाम, ये जमा मुजक्कर सालिम नहीं है, इतनी बात तो इसमें पाई गई। हमने ये भी कहा कि या मुतकल्लिम की तरफ मुजाफ हो, फिर हम कहेंगे या, आगे या लगा देंगे गुलामी। अब ये बन जाएगी चौदहवीं किस्म। चौदहवीं बनने के लिए दो इस्म चाहिए, एक या चाहिए और एक हमें चाहिए मुजक्कर सालिम का गैर जो या की तरफ मुजाफ हो। अब आप कहिए जी जैद, जैद तो मुजाफ होता ही नहीं या की तरफ, क्योंकि ये मारफा है, मारफा मुजाफ होता ही नहीं। हमें चाहिए कोई नकरा इस्म जो या की तरफ मुजाफ हो जाए, जैसे गुलामी। अब मैं पढ़ने लगा हूं दोनों का एराब। ये है जी चौदहवीं की मिसाल और ये है तेरहवीं की मिसाल। अब मैं पढ़ने लगा हूं इन दोनों का एराब। आसान एराब है इनका,
जैसे पहली तीन का था हालते रफ़ी ज़म्मा लफ्ज़ी, नस्बी फ़तह लफ्ज़ी, जरी कसरा लफ्ज़ी, इन दोनों का इराब ये है, हालते रफ़ी ज़म्मा तकदीरी, हालते नस्बी फ़तह तकदीरी, हालते जरी कसरा तकदीरी। मिसाल यही पढ़नी है, जा आ। कभी ऐसा भी होता है कि इसमें मकसूरा पे अलिफ लाम आ जाता है, अलिफ लाम आ जाता है। अगर अलिफ लाम आ जाए तो फिर तो मतलब आखिर में अलिफ पढ़ेंगे, हैं जी। किसी बंदे का नाम हो, किसी बंदे का हमारे माहौल में नाम हो मुस्तफ़ा, तो हम कहेंगे जा अल मुस्तफ़ा, मुस्तफ़ा आया, रईतुल मुस्तफ़ा, है जी, मररतु बिल मुस्तफ़ा। तो इसके साथ वाव लगा के गुलामी भी लगा लें, तो पढ़ना तो उसी तरह तकदीरी राब है, इधर भी गुलामी, इधर भी गुलामी, तो ये दोनों की मिसाल बन गया। लेकिन नहमीर में यहाँ इसमें मकसूरा की मिसाल दी है मूसन, क्या दिए जी, लेकिन ये याद होना चाहिए, मैं बताने लगा हूँ एक बात, ये मूसन अलम नहीं, नाम नहीं। यहाँ पर तेरहवीं किस्म में लफ्ज़ मूसन अलम नहीं है, क्यों? अगर मूसा नाम हो मूसा अलैहिस्सलाम का, ये तो फिर अलिफ जो है ये मतलब है कि गैर ज़ायदा बन जाएगा या मजहूलुल हाल बन जाएगा, तो ये तो गैर मुनसरफ बन जाएगा। तो गैर मुनसरफ का इराब है हालते रफ़ी ज़म्मा, हालते नस्बी और जरी फतह के साथ, गैर मुनसरफ का। हमने तो इसका इराब पढ़ना है, हालते रफ़ी भी ज़म्मा तकदीरी, नस्बी भी तकदीरी, फतह भी जरी भी तकदीरी, कसरा नाल। अगर ये गैर मुनसरफ बनाएंगे तो इराब और हो जाएगा। ये इसमें मफूल का सीगा है बाबे इफ़ाल से, जिसका माना होता है सर मुंडा हुआ, यहाँ इसका ये माना है। हिदायत नहमीर में इसमें मकसूरा की ये मिसाल दी है। तो हमने इसमें मुतमक्किन की कुल किस्में हमने पढ़ ली हैं 14, दो किस्में हमारी रह गई हैं, अभी इंशाल्लाह पढ़ लेते हैं दो किस्में भी और हमारा सबक फिर आज का ये ख़त्म हो जाएगा। 15वीं किस्म का नाम है इसमें मनकूस, इसमें मनकूस, ये 15वीं किस्म का नाम है। इसमें मनकूस किसको कहते हैं? वो इसम जिसके आखिर में या माकबल कसरा हो, जैसे अलकाजी, ये है। अब आप कहेंगे जो गुलामी है उसमें भी या माकबल कसरा है, फ़र्क है, यहाँ या असली है और गुलामी जो 14वीं किस्म है वहाँ या ज़मीर होती है, ये फ़र्क है। इसमें मनकूस वो इसम हुआ जिसके आखिर में या माकबल कसरा हो, उसे कहते हैं इसमें मनकूस। कभी वो या नज़र आएगी और कभी वो या महजूफ होगी यानी तकदीर होगी, जैसे काजिन, यहां या तकदीरन है कि असल में था काजी युन, यू था, या पे जम्मा सकील था, या को गिरा दिया तो अब बन गया काजिन, या पे जम्मा सकील था, जम्मा को गिराया, अब दो साकिन जमा हो गए या भी और नून भी, तो या को गिराया तो बन गया काजिन यू, और हम अभी इसको ऐसे लिखते हैं काजी यून से काजी, उस साकिन दो जमा हो गए, या को गिराया तो या को, फिर या को गिरा दिया, बन गया काजिन। यहाँ पे या तकदीरन है, तो इसका इराब पढ़ने लगा हूँ इसमें मनकूस की मैंने पहचान बता दी, आखिर में या हो, माँ कबल कसरा हो, कभी या लफ्ज़न होगी, कभी या तकदीरन होगी। जितने भी सीगे हैं नाकसे याई के वो सारे इसमें हैं, वावी भी शायद इधर ही आ जाएगा क्योंकि वाओ तरफ में जाके वो जम्मा के बाद कसरा से या कसरा के बाद या से बदल जाती है। दाइन में भी ऐसा ही होगा, असल में तो वो दाइवुन है लेकिन बाद में दाइन बन गया, तो वो सारे इधर आ जाएंगे नाकस के जितनी गर्दाने नाकसे वावी आएगी, रा मिन दाइन, वो सारे इसमें मनकूस हैं। और इसमें मनकूस की तरीक दोबारा पढ़ रहा हूँ, जिसके आखिर में या हो, माँ कबल कसरा हो, इसका इराब हालते रफ़ी जम्मा तकदीरी, हालते नस्बी फता लफ्जी और हालते जरी कसरा तकदीरी। अलिफ लगा के पढ़ता हूं मैं, जा आ,
अलकाजी, रईतु अलकाजिया, मररतु बिल काजी। और जब हम ऐसे पढ़ेंगे फिर तो तीनों हालतों में ऐसे ही पढ़ेंगे इसको, बल्कि रफी और जरी में ऐसे होगा कि पढ़ने में तो उसने ऐसे ही आना, जा काजिन, रही तू काजिन, मर तू भी काजिन, है जी, काजी यन या आएगी पढ़ने में। जब हम इसके आखिर में ऐसा पढ़ेंगे तो फिर या पढ़ने में आएगी। काजी यन क्यों आएगा? नस्बी हालत में जाहिर हो जाएगी। नहीं, मेरे ख्याल में पढ़ा ऐसे ही जाएगा, हालत रफ़ी नस्बी जरी में चूंकि या हजफ हो गई है तो मेरे ख्याल में पढ़ने में काजिन ही आएगा। तो इसका इराब हालत रफ़ी जम्मा तकदीरी, हालत नस्बी फतह लफ्जी, जा अल काजी, रईतुल काजिया, मररतु बिल काजी। पंद्रहवीं किस्म इसमें मुतमक्किन की मुकम्मल हो गई। अब हम आखिरी किस्म इसमें मुतमक्किन की जो सोलहवीं है वो पढ़ने लगे हैं जी। उसका नाम है जमा मुजक्कर सालिम मुजाफ बयाए मुतकल्लिम। इसके अंदर दो बातें हैं, एक हमने दसवीं किस्म पढ़ी थी जमा मुजक्कर सालिम, ये वही है, ये थोड़ा सा इजाफा है। जमा मुजक्कर सालम ये भी है, वो भी जमा मुजक्कर सालम, फर्क इतना है कि वो खाली जमा मुजक्कर सालम इसके साथ है कि याए मुतकल्लिम की तरफ मुजाफ हो। जैसे मुसली मूना था, आगे या मुजाफ इलैह लगाना है तो फिर हम नून को गिरा देंगे क्योंकि जमा का नून गिर जाता है, बन जाएगा मुसली मू या, फिर वाओ या कठी हुई, वाओ को या किया, या का या में दगाम किया तो बन गया मुसली मुया, जम्मा को कसरा से बदला बन गया मुसली मिया। यूं मैंने पढ़ दिया, मैं इराब पढ़ने लगा हूँ, इसकी हालत रफ़ी वाओ तकदीरी, हालत नस्बी और जरी या लफ्जी। दोबारा दोहराने लगा हूँ और अंदाज से, इसका इराब दसवीं किस्म वाला है, फ़र्क इतना है दसवीं की वाओ नज़र आती थी, इसकी वाओ तकदीरी, नस्बी जरी उसकी भी या के साथ, इसकी भी या के साथ, फ़र्क सिर्फ इतना है। इसकी हालत रफ़ी वाओ तकदीरी, जैसे मैंने कहा जा आ मुस्लिमिया, या वाओ तकदीरी है क्योंकि असल में था मुस्लिमू ना या, नून गया पीछे रह गया मुस्लिमू या, ये मुस्लिमिया की तकदीरी भर दी है, पता चला हालत रफ़ी वाओ तकदीरी है। फिर वाओ को किया या का या में किया इदगाम और माँ कबल जम्मा को दिया कसरा तो बन गया मुस्लिमिया। हालत नस्बी में रईतु मुस्लिमिया और जरी में मररतु बी मुस्लिमिया। हालत जरी और नस्बी या लफ्ज़न के साथ है क्योंकि इदगाम होने से शय अपनी हकीकत से नहीं निकलती, तो पता चला नस्बी जरी या के साथ ही है, सिर्फ रफ़ी जो है वो वाओ तकदीरी के साथ है क्योंकि वाओ नज़र नहीं आ रही तो हम कहेंगे इसे वाओ तकदीरी है। और मैं फिर कह रहा हूँ इसका इराब दसवीं वाला है, फ़र्क सिर्फ इतना है वहाँ वाओ नज़र आती यहाँ वाओ नज़र नहीं आती। हमने इसमें मुतमक्किन की 16 किस्में पढ़ ली, आज का हमारा सबक नंबर 17 ख़त्म हुआ।